हेलो नमस्कार, मैं विनय कुमार आप सभी को वीके स्टडी आई चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अभी रेलवे के द्वारा बहुत बड़ी अपडेट दिया गया है। इसमें बताया गया है कि आपका जो आरआरबी एनटीपीसी का जो टाइपिंग एग्ज़ाम हुआ था, जो कि फर्स्ट शिफ्ट में बहुत सारे इशू हुए थे, जिसको लेकर के एग्ज़ाम को आरआरबी के द्वारा कैंसिल कर दिया गया था। उसी को लेकर के अभी रेलवे के द्वारा एक नोटिस जारी किया गया है और इसमें बताया गया है कि आपका एग्ज़ाम कब से होने वाला है। और इस वीडियो में हम अंत में भी बात करेंगे कि शिफ्ट 2, 3 और 4 का एग्ज़ाम रिशेड्यूल होगा या नहीं। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले हम आ चुके हैं, देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे आरआरबी भोपाल के हम ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। चलिए यहाँ पे देखते हैं क्या है नोटिस में। इसको नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, उसके बाद यहाँ देखिए आरआरबी भोपाल की ऑफिशियल वेबसाइट है। चलिए यहाँ पे अभी खुल गया। यहाँ पे देखिए नीचे आइए, नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे देखिए आज की डेट में यानी कि 16/8, यहाँ पे देखिए CEN 0/2019 यानी 16/8/2022 यानी आज की डेट में नोटिफिकेशन जारी करके बताया गया है। नोटिस ऑन री एग्जाम फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट हेल्ड ऑन 12/8/2022 शिफ्ट 1। तो चलिए इसको हम डाउनलोड करते हैं, इसमें देखते हैं क्या है। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने नोटिस खुल रहा है, देख लीजिए यहाँ पे आपके सामने नोटिस खुल गया है। नोटिस में क्या है चलिए आपको हम बताते हैं एक एक करके। यहाँ पे देखिए रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड्स CEN 2019, यहाँ पे देखिए नोटिस में आपको बताया गया है कि नोटिस ऑन री एग्जाम फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट हेल्ड ऑन 12/8/2022 शिफ्ट 1, यानी कि जो आपका शिफ्ट 1 में एग्ज़ाम हुआ था उसको लेकर के यह नोटिस है। यहाँ पे देखिए पॉइंट नंबर 1 में आप देखिए यहाँ पे द फर्स्ट शिफ्ट कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट अगेंस्ट CEN 0/2019 हेल्ड ऑन 12 अगस्त 2022 वाज कैंसिल ड्यू टू टेक्निकल रीजंस, यानी कि जैसा आपको पता भी होगा कि टेक्निकल इशू हुए थे, उसमें रीटाइप नहीं हो रहे थे, जो 12 तारीख को फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ था टाइपिंग टेस्ट का। चलिए सेकंड में क्या है, सेकंड पॉइंट में बोल रहा है कि यहाँ पे देख सकते हैं सेकंड में बोल रहा है कि द री एग्ज़ाम फॉर कैंडिडेट हु अटेंड द फर्स्ट शिफ्ट कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट अगेंस्ट CEN 2019 ऑन 12/8/2022 इज नाउ शेड्यूल टू बी हेल्ड ऑन 27/8/2022, यानी कि आपका एग्ज़ाम जो है टाइपिंग वाला फर्स्ट शिफ्ट का 27/8/2022 यानी कि 27 अगस्त 2022 को आपका एग्ज़ाम होने वाला है फिर से। उसके बाद देखिए आगे यहाँ पे क्या बताया गया है। आगे पॉइंट नंबर 3 में आपको बताया गया है कि द लिंक फॉर व्यूइंग द एग्ज़ाम सिटी एंड डेट एंड डाउनलोडिंग ऑफ ट्रेवल अथॉरिटी फॉर SC/ST कैंडिडेट विल बी मेड अवेलेबल ऑन वेबसाइट बाई 19/8/2022, यानी आप अपना सिटी इंटीमेटेशन और SC/ST का जो पास है वो 19/8 तक आप देख सकते हैं कि आपका कहाँ एग्ज़ाम दिया हुआ है। और देखिए यहाँ पे बताया गया है पॉइंट नंबर 4 में, पॉइंट 4 में बताया गया है कि डाउनलोडिंग ऑफ कॉल लेटर विल स्टार्ट 4 डे, यानी कि आप अपना एडमिट कार्ड 4 दिन पहले डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसको लेकर के अभी रेलवे के द्वारा अपडेट जारी कर दिया गया है। जिनका एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है बिल्कुल आप लोग लग जाइए और टाइपिंग एकदम स्टार्ट कर दीजिए। चलिए यहाँ पे देखिए उसके बाद हम बात करते हैं कि जिनका टाइपिंग टेस्ट सेकंड शिफ्ट, थर्ड शिफ्ट और फोर्थ शिफ्ट में हुआ था उनका क्या, क्योंकि बहुत सारे छात्र का बोलना था कि एग्ज़ाम के अंदर जो इन्विजिलेटर थे उनके द्वारा गलत इन्फॉर्मेशन दिया गया, जिससे बहुत सारे बच्चे जो है रीटाइप नहीं किए, क्योंकि उनके द्वारा बोला गया था कि 300 वर्ड ही लिख करके आपको स्टॉप करना है, आगे रीटाइप नहीं करना है, जबकि ऐसा नहीं था, रीटाइप हो रहा था। क्योंकि मेरा भी एग्ज़ाम फोर्थ शिफ्ट में था और मैंने रीटाइप किया और रीटाइप हो रहा था। तो इसके लेकर के स्टूडेंट आरआरबी को ईमेल कर रहे हैं, लेकिन इसके रिगार्डिंग आरआरबी ने कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। यानी आप समझ सकते हैं कि शिफ्ट 2, 3 और 4 का जो टाइपिंग हुआ था वो कैंसिल होने वाला नहीं है। तो बिल्कुल दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, बाय बाय।